दालचीनी उससे दोगुनी इलायची, और जितनी छोटी इलायची उससे दोगुनी पिपली, और जितनी पिपली उससे दोगुनी वंशलोचन, और जितना वंशलोचन उससे दोगुनी धागे वाली मिश्री। इसको मिलाकर इनका पाउडर बनाकर रख लीजिए, और आधा छोटा चम्मच के करीब इस पाउडर में जरा सा शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार इसे आप चाटना प्रारंभ कर दीजिए। जिनको खांसी महीनों महीनों रहती है और बहुत सारा एंटीबायोटिक खा चुके हैं लेकिन खांसी दूर नहीं हो रही है, तो उनको इसका इस्तेमाल 2 दिन लगातार इस तरीके से करना है। छाती में जमा बलगम अपने आप पिघल कर बाहर हो जाएगी।